हाय और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सुल्तान ताबिश। मैं आपको यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। आपको पता है कि मैंने पहले दो वीडियो बनाई थी, एक ड्राई कफ पे बनाई थी और एक वेट कफ पे बनाई थी। उसके बाद मैंने बताया था कि मैं जल्द ही आपके साथ जो है क्रोपी कफ और वूपिंग कफ की वीडियो शेयर कर दूंगा। तो आज हम जो है क्रोपी कफ और वूपिंग कफ दोनों को देखेंगे। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको यह भी बताया था कि जो कफ अगर हम वक्त के लिहाज से देखते हैं तो उसपे एक्यूट हो सकती है, सब एक्यूट हो सकती है और क्रोनिक हो सकती है। अगर 2 से 3 हफ्ते किसी खांसी को हो जाए तो उसको हम एक्यूट कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन अगर खांसी का ड्यूरेशन जो है यानी कफ का 3 से 5 हफ्ते तक चला जाए तो उसको हम सब एक्यूट कहते हैं। और अगर जो ये खांसी किसी को 7-8 हफ्ते से या वीक से ऊपर चली जाए तो उसको हम क्रोनिक कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने बताया था कि कफ की इकसाम होती है, ड्राई कफ यानी वेट कफ, उसके अलावा क्रोपी कफ और वूपिंग कफ। तो पहली वीडियोस में हमने जो है ड्राई कफ वेट कफ को डिस्कस कर लिया था। आज की वीडियो में क्रोपी कफ और वूपिंग कफ को देखेंगे कि इनकी सिम्टम्स क्या है और इनका जो है होम्योपैथिक इलाज क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, क्रूपी कफ जो है ये वायरल इन्फेक्शन है। ये वायरस की वजह से होती है और वायरस जब अटैक करता है तो हमारे जो है लायरेक्स पे यहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है और इसके अलावा ब्रोंकाई जो है वहां पे स्वेलिंग आ जाती है। जो वोकल कार्ड होती है उसमें स्वेलिंग आ जाती है और स्वेलिंग आने की वजह से जो है एयरवेज यानी वो नालियां तंग हो जाती है और जो पेशेंट खांसी करता है उसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है और उसको महसूस होता है जैसे यहाँ पे कोई चीज है और कंटिन्यूसली उसको खांसी होती है और खांसते खांसते जो है उसका बहुत बुरा हाल हो जाता है। लगातार खांसते खांसते जो है आवाज में बड़ी हार्शनेस पैदा हो जाती है। उसके अलावा खर खर की आवाजें आती हैं और गले में लगता है कि जैसे जो है कोई चीज है जो तंग कर रही है और जो है कंटिन्यूस जो है कफ का बायस बनती है। और ये जो आवाज जो है आपने कभी बार्किंग सील आपने कभी सील को देखे तो वो जब आवाज निकालती है ये आवाजें तकरीबन जो है उस तरह की होती है। और ये जो क्रूपी कफ जो है ज्यादा बच्चों पर अटैक करती है और बच्चे भी जो है वो 3 साल तक के ज्यादा इससे इफेक्ट होते हैं। लेकिन जरूरी नहीं कि बच्चों पे अटैक करे, बड़े लोग भी इसका शिकार हो जाते हैं और उनको भी जो है क्रूपी कफ हो जाती है। और इसके अंदर जो सिम्टम्स क्या पाई जाती हैं पेशेंट के अंदर, यानी आपको क्या खास जो सिम्टम आप देखते हैं, बुखार होता है इसके अंदर और जो है मैंने बार्किंग कफ का बताया कि जैसे सील की जैसे बार्किंग की आवाज उस तरह निकलती है। उसके अलावा सांस बड़ी तेजी से बड़ी मतलब जो है हैवी टफ हो जाता है सांस लेना पेशेंट के लिए। उसके अलावा जो है जो खांसी की आवाज होती है वो बड़ी क्रख्त होती है और जो है कह लें खड़खड़ की उसके अंदर जो है जैसे आवाज किसी लकड़ी को काटते हैं उस तरह की आवाज जो हमें महसूस होती है। यानी कह सकते हैं हाई पिच्ड साउंड पेशेंट के अंदर से निकलती है। और जो स्किन जो होती है नाक के इर्द गिर्द वो ब्लू या ग्रे सी हो जाती है। जो अंदर मुंह होता है उसका भी कलर थोड़ा चेंज हो सकता है, ग्रेश हो सकता है या ब्लू हो सकता है। और जो फिंगर नेल्स हैं ये भी थोड़े से जो है ग्रेश यानी ब्लू टाइप के हो सकते हैं। तो ये तो कुछ इसकी अलामत थी। तो अब इसको देखते हैं कि हमने होम्योपैथिक में इसका ट्रीटमेंट क्या करना है। तो होम्योपैथिक में जो सबसे पहली मेडिसिन है जो यानी क्रूपी कफ के लिए देते हैं, अगर तो ड्राई कफ है और जो है और शुरू में अभी उसको जो है 2-4 ही दिन 1-2 दिन हुए हैं तो आप उसको जो है एकोनाइट 30 दे सकते हैं। एकोनाइट 30 जो है शुरू की कफ को जो है फौरन कवर कर लेती है। इसमें देना क्या है, 2-2 कतरे जो है दिन में 3 बार पेशेंट को देंगे तो इंशाल्लाह शुरू में जो है ये कफ कवर हो जाती है और ये वायरल इन्फेक्शन कवर हो जाती है। इसके अलावा अगर दूसरी मेडिसिन जो हम क्रूपी कफ में दे सकते हैं वो है ड्रोसरा 30। ड्रोसरा 30 भी बहुत अच्छी मेडिसिन है और जो है क्रूपी कफ के लिए बहुत अच्छा काम करती है। अगर जो है पेशेंट खांस रहा है, उसको सांस लेने में मुश्किल हो रही है और शदीद किस्म की खांसी है और खांसते खांसते हुए सीनों को ऐसे पकड़े तो जो है ड्रोसरा जो है बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको 2 कतरे दिन में 3 बार आप जो है थोड़े से नीम गर्म नॉर्मल पानी में डाल के दे सकते हैं तो इंशाल्लाह ताला ये जो है कवर कर लेते हैं क्रूपी कफ को जो है। और इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है क्रूपी कफ के लिए। उसके बाद जो तीसरी मेडिसिन है वो स्पोंजिया 30 है। स्पोंजिया 30 भी क्रूपी कफ के लिए बहुत अच्छी है और ये टॉप मेडिसिन में कंसिडर होती है क्रूपी कफ के लिए। क्या है, बहुत अच्छा रिजल्ट है। खुश खांसी हो और जैसे लकड़ी को काटते हैं उससे काटने से जैसे इस तरह की आवाज आए और जो है और कंटिन्यूसली खांसी हो तो उस खांसी के लिए स्पोंजिया
बहुत अच्छी मेडिसिन है, स्पोंजिया 30 में दे सकते हैं। और उसके जो है क्या करना है, वही 2 ड्रॉप सुबह दोपहर दिन में 3 से 4 बार आप पेशेंट को दे सकते हैं। दोस्तों ये तो थी क्रूपी कफ। क्रूपी कफ को हमने जो है इसकी जो है सिम्टम मेडिसिन वगैरह सारे डिस्कस किए हैं। तो अब हम देखते हैं कि वूपिंग कफ क्या होती है। दोस्तों वूपिंग कफ जो है इसको काली खांसी भी कहते हैं, लेकिन ये जो खांसी है ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होती है। जो क्रूपी है उसमें वायरल इन्फेक्शन होती है, और जब हम बात करते हैं वूपिंग कफ की तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होती है। और ये एक कह लें वबा है, ये फैल भी सकती है, दूसरे लोगों को भी लगती है। फर्ज करें किसी एक बच्चे को है तो दूसरे बच्चों को भी ट्रांसफर हो जाते हैं, जैसे वो छींकता है खांसता है तो दूसरे बच्चों को भी ट्रांसफर हो जाती है। इसलिए इसको कैसे है, कंटीजियस है, यानी ये वबा की तरह फैलती है। अगर किसी एक बच्चे का तो दूसरे बच्चे को भी ट्रांसफर हो जाती है। क्योंकि जब कोई बच्चा जिसको खांसी हो, जब वो खांसता है तो उसके मुंह से छोटे छोटे जो ड्रॉप्स जो होते हैं वो बाहर निकलते हैं। वो ड्रॉप जो है दूसरे बच्चे जो उसको इनहेल कर लेते हैं नाक के जरिए, मुंह के जरिए, और वो जो है वूपिंग कफ का शिकार हो जाते हैं। और ये जो खांसी शुरू में बहुत नॉर्मल होती है, लेकिन उसके बाद ये शिद्दत अख्तियार कर जाती है और ये सीवियर हो जाती है, और फिर कंटिन्यूअसली जो है पेशेंट खांसना शुरू कर देता है। इसकी शिद्दत इतनी ज्यादा होती है, इसलिए इसको जो है कह लें काली खांसी बार्किंग डॉग के नाम से भी पुकारा जाता है। तो अगर किसी पेशेंट की ऐसी कंडीशन हो, उसको आपको लगे कि वूपिंग कफ है, तो जरूर डॉक्टर से मशवरा करें। अब देखते हैं कि कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो वूपिंग कफ के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट रखती है। तो जो टॉप ग्रेड जो फर्स्ट नंबर पे मेडिसिन आती है वो मेफाइटिस 1x या 3x है। अगर आपको 1x पे मिलती है तो 1x पे यूज कर सकते हैं, अगर आपको 3x पे मिलती है तो आप 3x पे यूज कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छी मेडिसिन है जो वूपिंग कफ में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। अगर पेशेंट जो है खांसी बहुत शदीद है और खांसते खांसते उसका चेहरा जो है लाल हो जाता है और सांस लेने में उसको प्रॉब्लम आती है, तो मेफाइटिस जो है बहुत अच्छी मेडिसिन है और बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। तो आप पेशेंट को ये दे सकते हैं। और अगर पेशेंट का जो है सांस जो है ब्रीथ लेने में उसको प्रॉब्लम है, शार्टनेस हो रही है, तो उसपे जो है ये मेफाइटिस जो है बहुत अच्छा काम करेगी। और देना कैसे इसको, वैसे ही जैसे 2 ड्रॉप जो है 3 से 4 बार दिन में आप इसको पेशेंट को दे सकते हैं, और इंशाल्लाह ताला ये बहुत अच्छा रिजल्ट देगी और पेशेंट जो है रिकवर हो जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं कि दूसरी मेडिसिन कौन सी है जो हम वूपिंग कफ में दे सकते हैं। तो दूसरी जो मेडिसिन है वो ड्रोसरा है। आपको पता है ड्रोसरा मैंने आपको जो है क्रूपी कफ में भी बताई थी। तो चूंकि इनकी अलामत कुछ मिलती जुलती हैं, तो आपको पता है होम्योपैथिक जो अलामत देखता है, तो ड्रोसरा भी जो है वूपिंग कफ में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है और जो है इसको कवर करती है। और वो इसमें क्या होता है कि आपने पहचान क्या करनी है, रात को जब लेटते हैं तो खांसी जो है बढ़ती है और गले में जैसे कोई तंगी से महसूस होती है और पेशेंट जो है कंटिन्यूसली खांसी करता है। और तो यहाँ पे जब अगर ऐसी कंडीशन हो तो ड्रोसरा जो है बहुत अच्छा काम करेगी और वूपिंग कफ को ये भी कवर करती है। वैसे ही तरीका लेने का 2 ड्रॉप जो है सुबह दोपहर शाम दिन में 3 से 4 बार आप ले सकते। उसके बाद जो मैं आपको दवाई बताने जा रहा हूँ वो एक निसोड है, परटुसिमम। ये जो है यानी निसोड का मतलब है ऐसी दवाई जो उसी बीमारी के जरासीम से तैयार की जाती है, उसी बीमारी के मवाद से तैयार की जाती है, उसको हम निसोड कहते हैं। परटुसिमम जो है ये 200 में लेनी है आपने। और ये देनी कैसी है, इसके जो आपने 2 ड्रॉप जो है सुबह दोपहर देने हैं, क्योंकि निसोड है तो इसको ज्यादा नहीं दे सकते और आपने 2 दिन से ज्यादा ये इस्तेमाल नहीं करवानी। और ये भी जो है वूपिंग कफ को बहुत अच्छी तरह कवर करती है। तो दोस्तों ये कुछ मेडिसिन थी जो मैंने आपको क्रूपी कफ और जो है वूपिंग कफ में आपको बताई है। लेकिन दोस्तों कोई भी मेडिसिन जो है किसी डॉक्टर के मशवरे के बगैर कभी इस्तेमाल न करें, क्योंकि हो सकता है कि जो डॉक्टर बीमारी को देखता है उसका एक अपना देखने का अंदाज होता है, लेकिन नॉर्मल लोग जो है वो बीमारी को अपने रुख से देखते हैं। तो कोशिश करें अगर आपको कोई भी कफ हो तो आप किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर से रब्ता करें और प्रॉपर जो है वहां से मेडिसिन लें। तो दोस्तों मेरे ख्याल से अब आपको वेट कफ जो है, ड्राई कफ हो गया, क्रूपी कफ और जो वूपिंग कफ, इन सारी कफ का समझ आ गया होगा। और जो है इनकी फिर होम्योपैथिक मेडिसिन वो भी आपको पता चल गई होगी कौन सी देनी है। तो दोस्तों ये हमारा जो है कफ जो है इसमें अब जो मैंने 3 वीडियो बनाई है कवर हो चुकी है। मुझे इजाजत दें और जल्द मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं आपके साथ अच्छी अच्छी वीडियो शेयर करता रहूँ। अल्लाह हाफिज़।